तो गाइस फाइनली टाइम आ चुका है रिवील करने का। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे रिबन है, हमको बस रिबन खींचना है। रिबन खींचते ही ये बॉक्स खुलेगा और फाइनली गाड़ी रिवील होगी हमारी। पंगे जान जा लेंदे असी बैठे आ बिठाया बंदे उठने नहीं देंदे लेंदे मिंटो मिंट हस बल्ली किड़ा करदा तंग मैनू दस बल्ली साडे मैट्रिक च आउंदी ना पुलिस बल्ली करदा तंग किड़ा 10 बल्ली।